हाय फ्रेंड्स, इंडिया की फार्मेसी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। खांसी किसी भी प्रकार की क्यों ना हो, चाहे एलर्जिक हो, कफ एलर्जी हो, ड्राई कफ हो, गीली खांसी हो या फिर स्मोकर कफ वाला कफ क्यों ना हो, उसको गायब कर देने वाला ये प्रोडक्ट है अमृत तुलसी युक्त अडुलसा कंपाउंड। ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का अडुलसा का कंपाउंड है जो आपको तुरंत कफ से निजात दिलाएगा। अमृत फार्मास्यूटिकल का ये प्रोडक्ट आपको मिलेगा सिर्फ 80 रुपीज में। इसमें वसा, एष्टी, तुलसी, मधुरिका, शुंठी, हरितकी, कंटकरी, बुटिका, धताकी, पुदीना, कर्पूरा है जो डिलीशियस इसी टेस्ट में अवेलेबल है। दोस्तों यहाँ पर डोज दिया है, ये पढ़कर आप अपनी खांसी को दूर करिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।